बावीस जानेवारी रोजी प्रभू श्रीरामांच्या मूर्तीची प्राणप्रतिष्ठा केली जाणार आहे आणि त्यानिमित्त अयोध्येकडे भाविकांची मोठ्या प्रमाणावर गर्दी वाढत आहे एका दिवसाला जवळपास तीन ते चार लाख नागरिक भाविक या ठिकाणी येत आहेत आणि प्रभू श्रीरामलांचं ते दर्शन करत आहेत याच पार्श्वभूमीवर या ठिकाणी एक महाराज जी आहेत जे सायकलने अहमदाबादवरून सध्या अयोध्येला पोचलेले आहेत आपण त्याची चर्चा करूयात महाराज सी मेरा नाम नेमाराम प्रजापती गौ भक्त आहे और मेरा पिताजी का नाम रणछोड़ जी हम भारत ब्राह्मण साइकिल यात्रा करते हैं हम ऐसे एक इक्कीस साल के साइकिल यात्रा कर रहे हैं यानी आज तक मैंने पिस्तालीस हजार किलोमीटर साइकिल चलाई है ये साल अहमदाबाद तारीख दो बारह तेईस को निकले थे एक महीना एक दिन में हम यहाँ राम जन्मभूमि लला के दरबार में यहाँ पहुँचे हैं जो पांच सौ सालों का इंतजार था वो आज जाके खत्म हो रहा है बाईस तारीख को प्राण प्रतिष्ठा हो रही मूर्ति की उसके बारे में क्या आपके मन में क्या क्या बताएंगे आप भावना पांच सौ साल पहले राजा आदित्य के जमाने से ये नगरी बनाई हुई थी ये नगरी में साठ सितर साल हो गए कांग्रेस के राज में किसी ने ये बीला नहीं बनाया और श्री योगी बाबू मोदी बाबू अमित शाह ने बीड़ा झड़पा और राम लला का मंदिर भव्य बनाया दुनिया में सबसे श्रेष्ठ मंदिर बनेगा और बड़ा बनेगा जैसे अपने द्वारका में सोने की द्वारका है जैसे ये अयोध्या नगरी भी एक दिन सोने की बन जाएगी और भगवान श्री राम लला विराजमान हो दो दिवाली होएगी एक राम जन्म भूमि जब राम जी अयोध्या में लौटे थे वनवास काट के जब दिवाली मनाया जाती है और एक 22 तारीख को रामलला महल में बैठेंगे जब दिवाली मनाई जाएगी आपने जो ए, फोटो है फोटो लगाया यहाँ पे मोदी जी है योगी जी है, और अमित शाह जी है तो इनके बारे में अभी लोग कह रहे हैं कि एक चुनावी जुमला है राम मंदिर का ऐसा लोग कह रहे हैं ये हम देखो नर में से न, न नर में से नारायण बनता है इसने भगवान के लिए काम करा बीड़ा उठाया मंदिर बनवाया साइट साइठ साल सितर साल से कांग्रेस का राज था कभी तो कांग्रेस ने ये काम नहीं करा और लोगों को भड़काया ये करेंगे ये करेंगे तो भाई हम तो इसको भगवान का दर्जा दे रहे काम अच्छा करे तो प्रभु मानते मोदी मोदी जी सिद्ध पुरुष है योगी जी तपस्वी पुरुष है ये अमित शाह विष्णु भगवान जैसे एक तीनों की जोड़ी है ब्रह्मा विष्णु महेश फिर वो ब्रह्मा विष्णु महेश के लिए एक बार आपका शंकरनाथ भोजन हो जाए शंकरनाथ हो जाए बेटा हमारे बात हमार, गौ माता भी है हमारे माता सब देवी देवता है ये बोले बाबा का डमरू है बोलेगी फौज करेगी मौज गंगा शिव की जटा में ब्रह्मा के कमंडल में नारायण की शरणों में हर हर गंगे एक आवाज मान लो की जय श्री दामोदर महाराज की जय सुखदेव भारती महाराज की जय पर्वत महाराज की जय तर हे होते नेमारामजी प्रजापती जे जवळ जे म्हणजे एकवीस वर्षापासून ते सायकलने प्रवास करत आहेत ते सध्या त्यांचं वय सत्तरून अधिक आहे मात्र त्यांच्या तिथे जो उत्साह आहे तो जर आपण पाहिला असेल तर तिथल्या सर्व भाविकांमध्ये जे युवक असतील किंवा जे ज्येष्ठ असतील त्या सर्व भाविकांमध्ये सध्या हा उत्साह पाहायला मिळत आहे अयोध्या नगरीतील प्रत्येक अपडेट आम्ही तुमच्यापर्यंत पोहोचू तोपर्यंत पाहत राहा लोकमत